शेर और जानवरों के बीच लड़ाई तेज हो गई। जिसका पलड़ा भारी होता है चमगादड़ उसी तरफ हो जाती। एक दिन उल्लू ने बाज से कहा, आखिर हम इस लड़ाई को क्यों नहीं खत्म करते और एक दूसरे के साथ दोस्ती और शांति से क्यों नहीं रहते। बाज ने कहा, यह लड़ाई हमने शुरू नहीं की, शेर ने शुरू की है और वही इसे खत्म करेगा। उल्लू ने कहा, अगर मैं शेर से बात करूं और वह दोस्ती पर राजी हो जाए तो क्या आप इस लड़ाई को खत्म कर देंगे। बाज जो पहले ही लड़ाई करते करते थक चुका था बोला, हाँ। उल्लू शेर के पास गया और कहा, हे जंगल के राजा, क्या हम जानवर और पक्षी आपस में प्रेम और शांति से इस जंगल में नहीं रह सकते? क्या यह लड़ाई खत्म नहीं हो सकती? शेर ने कहा, हाँ, यह लड़ाई खत्म हो सकती है और हम फिर प्रेम और शांति से रह सकते हैं, बशर्ते पक्षी वादा करें कि वे भविष्य में हमारा शिकार नहीं लेंगे। पक्षियों ने वादा किया कि वे फिर कभी उनके शिकार पर झपट्टा नहीं मारेंगे। जब दोनों में सुलह हो गई, चमगादड़ ने कहा, मैं भी इस सुलह में शामिल हूँ। बाज और शेर ने कहा, तुम यानी चालाक और डरपोक चमगादड़, हम तुम्हें अपने साथ नहीं रख सकते। सभी जानवरों और पक्षियों ने उसे बुरा भला कहा। चमगादड़ अपनी चालाकी पर बहुत शर्मिंदा हुई और चुपचाप जंगल से फरार हो गई।